माय डियर फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज बहुत दिनों के बाद मुझे कुछ ऐसा दिखा है जो मैंने सोचा आप सभी के साथ शेयर करूं। मैं हूं अभी बहरीन में और मैंने ये एक पेड़ देखा है खजूर का। वैसे तो हमेशा से ये दुआ सुनते आ रहे हैं कि बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर पंछी को छाया नहीं फल लागे अति दूर पर। ये फल खजूर का पेड़ इतना छोटा है और इसके फल भी इतने नीचे हैं कि हम हाथ से भी टच कर सकते हैं।